रेलवे और बिहार राज्य पुल निगम संयुक्त रूप से मिठनपुरा में रेल ओवरब्रिज का निर्माण करेगा। मुजफ्फरपुर समस्तीपुर रेल लाइन पर बनने वाले इस आरओबी के लिए पुल निगम ने सर्वे का काम शुरू कर दिया है। इस पर आने वाली लागत को दोनों संस्थान आधा आधा वहन करेगी। निगम की टीम सर्वे में यह आंकलन करने में जुटी हुई है कि आरओबी का निर्माण इतनी लंबाई व चौड़ाई में होगा, इसके लिए रेलवे को कितनी ज़मीन चाहिए, आसपास के इलाके में कितनी ज़मीन उपलब्ध है। पुल निगम अभी देख रहा है कि आरओबी निर्माण के स्थान पर आबादी की क्या स्थिति है। इन सभी बिंदुओं पर पुल निगम सर्वे का रिपोर्ट तैयार करेगी। सर्वे रिपोर्ट फाइनल होने के बाद डीपीआर तैयार किया जाएगा। रेलवे और सरकार के बीच हुए समझौते के मुताबिक मिठनपुरा आरओबी का निर्माण राज्य पुल निगम करेगा। अधिकारियों के अनुसार आरओबी निर्माण के लिए रेलवे ने राज्य पुल निगम को एनओसी दे दिया है। आगे भी अनोखा पोस्ट आपको ऐसी रोचक जानकारियाँ देता रहेगा, तो बने रहें हमारे अनोखा पोस्ट चैनल के साथ।